नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, मटर सर्दियों के मौसम में आसानी से मिलने वाली सब्जी में से एक है, जिसे पी के नाम से भी जाना जाता है, जो काफ़ी सारे पौष्टिक गुणों से भरपूर होता है। बच्चों से लेकर बूढ़ों लोगों तक मटर खाने की सलाह दी जाती है, क्योंकि मटर खाकर न केवल काफ़ी सारी बीमारियों से दूर रहा जा सकता है, बल्कि बढ़ती उम्र को भी काफ़ी समय तक जवान रखा जा सकता है। आज हम आपको मटर की फायदे बताने जा रहे हैं। इससे पहले कि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और जो बगल में आने वाला घंटे का बटन है उसे भी दबाना ना भूलें, ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। अगर आपको वज़न कंट्रोल करना है तो खाने में मटर को शामिल करें। वसा की मात्रा इसमें काफ़ी कम होती है। 1 कप मटर में 100 ग्राम कैलोरी होती है। साथ ही इसमें फाइबर और प्रोटीन काफ़ी अधिक मात्रा में होते हैं। इससे शरीर को एनर्जी मिलती है। इसमें पाए जाने वाले मिनरल्स जैसे जिंक, आयरन, कैल्शियम, मैग्नीज और कॉपर इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग रखते हैं और हमें एनर्जी देते हैं। दोस्तों, मटर में फाइबर प्रोटीन से ज़्यादा होता है, इसीलिए यह बॉडी के शुगर को जल्दी डाइजेस्ट करता है। मटर में एंटीऑक्सीडेंट और एंटी इन्फ्लेमेटरी एलिमेंट होने की वजह से यह शुगर को कंट्रोल करता है। मटर में कार्बोहाइड्रेट, नेचुरल शुगर और स्टार्च होता है, इसीलिए सर्दियों में भरपूर मटर खाएं। मटर में फाइबर अधिक मात्रा में होता है, जो कब्ज को दूर करता है। कब्ज जैसी समस्या को रोज 2 से 3 मुट्ठी मटर खाकर दूर किया जा सकता है। एंटीऑक्सीडेंट की भरपूर मात्रा शरीर को चुस्त दुरुस्त रखती है। इसके अलावा हरी मटर में कैरोटीन जैसे तत्व शरीर को हमेशा यंग और एनर्जी से भरपूर बनाए रखते हैं। पिसे हुए मटर का फेस पैक लगाने से चेहरे की झाइयाँ और धब्बे खत्म हो जाते हैं। तो दोस्तों, ये थे कुछ मटर खाने के फायदे। आपको ये फायदे कैसे लगे हैं? अगर आपको ये फायदे अच्छे लगे हैं तो मेरे वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें, और अगर आपको कोई भी परेशानी है तो मेरे वीडियो पर कमेंट कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए बाय।